हेलो गेमर्स, हम बात करने वाले हैं 1 लाख रुपीज का गेमिंग पीसी बिल्ड की। यानी कि आज हम बिल्ड करेंगे 1 लाख रुपए का गेमिंग पीसी जो कि इंटेल बेस्ड होगा। और इस पीसी पे आप गेमिंग के साथ साथ स्ट्रीमिंग भी कर पाएंगे अपने यूट्यूब चैनल या फिर किसी भी ट्विच के लिए या फिर किसी भी ऑनलाइन स्ट्रीमिंग माध्यम से आप स्ट्रीमिंग कर सकते हैं आपके गेमिंग के साथ साथ। और आप इसमें कर पाएंगे बढ़िया लेवल की एडिटिंग, यानी कि बढ़िया से बढ़िया लेवल की एडिटिंग भी कर सकते हैं आप अपने इस पीसी में। तो शुरू करते हैं इस पीसी बिल्ड को। पीसी बिल्ड को शुरू करने से पहले मैं आपसे बोल देता हूँ, अगर आप इंटरेस्टेड है गेमिंग में, पीसी में और मोबाइल गेमिंग में, तो आप इस चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं हूँ बजट टेक गेमर। सो लेट्स गो। हाँ, तो पीसी बिल्ड शुरू में आपसे बोल जाता हूँ कि ये कौन कौन से गेम को कौन सी सेटिंग पे आराम से चला सकता है। तो बात कर लेते हैं हम FPS गेम यानी फर्स्ट पर्सन शूटर गेम्स के बारे में। तो ये अपने फर्स्ट पर्सन शूटर गेम्स होते हैं उनको चला सकता है अब 100 FPS। और 100 FPS के बाद FPS का ड्रॉप भी होते हैं 100 में ही, यानी कि अगर 120 से 110 पे भी ड्रॉप होता है तो आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि 100 अब FPS पे कभी पता नहीं चलता कि अगर आपका मॉनिटर 144 हर्ट्ज का है तो आपको जरूर से पता चल सकता है। लेकिन अगर आप 150 FPS पे गेमिंग कर रहे हैं, 160 FPS पे गेमिंग करते हैं, तो अगर वो आता है 150 160 से तो आपको बिल्कुल ही फ्रेम ड्रॉप्स का पता नहीं चलेगा, आपको का मतलब नहीं होगा, क्योंकि 100 FPS या फिर 144 FPS से ऊपर जा चुका है वो। तो बिल्ड करते हैं हमारे शुरू। तो बात कर लेते हैं हमारे सबसे पहले प्रोसेसर के बारे में। मैंने प्रोसेसर इसमें लिया इंटेल का i7-8700। इसका एक ओवरक्लॉक वर्जन भी आता है जो कि अनलॉक वर्जन आता है। इसमें आप ओवरक्लॉकिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमने इसमें ओवरक्लॉकिंग वाला वो सिस्टम नहीं रखा है। हम इसमें ओवरक्लॉकिंग वाला मदरबोर्ड तो लेंगे, लेकिन इसमें ओवरक्लॉकिंग वाला प्रोसेसर नहीं लेंगे। तो बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन निकल के आती है। ये आता है 65 वॉट की TDP के साथ। इसमें आती है 6 कोर 12 थ्रेड। और ये गेमिंग की स्ट्रीमिंग के साथ साथ बहुत परफेक्ट प्रोसेसर है इंटेल की तरफ से। और ये Ryzen 2600 से भी आगे हैं परफॉर्मेंस में। ये बात आप ध्यान रखिए, क्योंकि हम अगली वीडियो में बिल्ड करने वाले हैं Ryzen 2600 एंड 2600X वाला प्रोसेसर के साथ एक पीसी बिल्ड जो कि AMD बेस्ड होगी। और उसके अगली वीडियो में हम इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे, इन पीसी बिल्ड का और दूसरी पीसी बिल्ड का। तो बढ़ते हैं हमारे स्पेसिफिकेशन की तरफ। हमारे स्पेसिफिकेशन, इसकी बेस क्लॉक आती है 3.2 GHz की और इसकी बूस्ट क्लॉक आती है 4.6 GHz। लेकिन जो ओवरक्लॉक वर्जन है उसकी 4.7 GHz की बूस्ट क्लॉक आती है। तो ये बनाया गया है 14 नैनोमीटर की टेक्नोलॉजी पे। और ये सपोर्ट करता है ऑफिशियली DDR4 666 मेगाहर्ट्ज की रैम। और इसके साथ मिलता है इंटेल अल्ट्रा G630। लेकिन हम इसका तो मतलब ही नहीं कि हम यूज करने वाले हैं बहुत बढ़िया गेमिंग ग्राफिक कार्ड जो कि होगा हमारा 1080। तो बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में। इसका प्राइस है 30,500 रुपये निकल के। और ये सपोर्ट करता है अपनी इंटेल ऑक्टेन मेमोरी के, जो कि अपनी पूरी हार्ड डिस्क को एक SSD की तरह रन करवा सकती है। तो बात कर लेते हैं हमारे मदरबोर्ड की। हमने इसमें मदरबोर्ड कौन सा लिया है? हमने इसमें मदरबोर्ड लिया है गीगाबाइट का Z370 और अल्ट्रा गेमिंग 2.2 मदरबोर्ड, जो कि एक फुली RGB मदरबोर्ड है। इसके VRM पे भी आप फोटो में देख सकते हैं कि लगे हुए हैं इसमें हीट सिंक। और इसके ऊपर की साइड VRM है, उसमें भी लगे हुए हैं हीट सिंक। तो बात करते हैं सॉकेट के बारे में। सॉकेट आता है LG 1151 का, जो कि ट्रेडिशनल सॉकेट है 6, 7, 8 जनरेशन के लिए। तो बात करते हैं इसकी चिपसेट की। आता है 300 चिपसेट के साथ, जो कि है गीगाबाइट का Z370 चिपसेट। और ये SLI सपोर्ट करता है, यानी कि आप 2 ग्राफिक कार्ड NVIDIA के लगा सकते हैं, एक साथ उनको रन करा सकते हैं बढ़िया परफॉर्मेंस निकालने के लिए। और ये सपोर्ट करता है M.2 SSD को, या फिर इसमें आता है आपको M.2 का सॉकेट। इसमें आप इंटेल ऑक्टेन मेमोरी लगा सकते हैं और ये इंटेल ऑक्टेन मेमोरी रेडी भी है। तो इस बात का ध्यान रखिए। और गीगाबाइट मदरबोर्ड है तो आसानी से ड्यूरेबल तो होगा। सीरीज में आपको मिलता है थंडरबोल्ट 3 AIC सपोर्ट का सॉकेट। आप इसमें VR हेडसेट भी लगा सकते हैं आसानी से, क्योंकि हमारा प्रोसेसर भी बहुत तगड़ा है, हमारा ग्राफिक कार्ड भी बहुत तगड़ा है। तो आप इसमें VR का मजा आसानी से ले सकते हैं। बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। इसका प्राइस निकल के आता है 16,645 रुपए। ये थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, जैसे प्रोसेसर का भी हमारा आगे पीछे हो सकता है प्राइस। बात करते हैं हमारे कूलर के बारे में, जो कि हमने CPU कूलर में यूज करा। हमने यूज करा है इसमें कूलर मास्टर MLW D12M820PC R1 RGB ऑल इन वन कूलर, जो कि हमें 120 mm का फैन देता है। इसमें रेडिएटर भी लगा हुआ है, क्योंकि ये लिक्विड कूलर है। और ये 4,310 रुपए का पड़ेगा। और ये आपके प्रोसेसर को बहुत ही कूल रखेगा, जैसा कि लिक्विड कूलर रखते ही है। ये आपके प्रोसेसर का टेम्परेचर इतनी गर्मी में भी 45 डिग्री से अब जाने नहीं देगा। और आप गेमिंग करते हैं तो आप 50 डिग्री आसानी से पहुंच सकता है, इससे आगे नहीं जाएगा। तो एक ये है गेमिंग, ये एक लिक्विड कूलर है। तो बढ़ते हैं हमारे अगले कंपोनेंट, जिसमें हमने इसमें लिए G-Skill की ट्राइडेंट सीरीज की 16 GB की रैम, जो कि 8 GB का में तो स्टिक लिए, जिसको हम रन कराएंगे डुअल चैनल पे। तो ये 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम आती है, क्योंकि ये वर्चुअल बिल्ड है। तो हम इसमें बेंचमार्क से आपको दिखा पाएंगे, इसके बिल्ड करते हुए दिखा नहीं पाएंगे, मैं पहले बोल रहा हूँ। और ये इंटेल की XMP रेडी प्रोफाइल रैम है, यानी कि अगर आप अपने मदरबोर्ड में इंटेल XMP को लॉन्च करते हैं तो ये अपनी हाई से हाई क्लॉक पे आसानी से चल सकती है आपके मदरबोर्ड पे, और आपको पीसी कराएगी फास्ट। तो इसके प्राइस के बारे में बात करते हैं। इसका प्राइस निकल के आता है 16,820 रुपये। ये वेरी भी कर सकता है आगे पीछे। तो अगर आप ऑफलाइन परचेज करते हैं तो आपको 15,000 तक की आसानी से आपको मिल सकती है, अगर आप नेहरू प्लेस या फिर आपके
लोकल मार्केट से परचेज करते हैं। तो बात करते हैं हमारे केस की, हमने इसमें केस लिया है कुयर मास्टर का मास्टर बॉक्स लाइट 5 RGB, ये फुली RGB केस है। इसमें आपको 120 mm के 3 फ्रंट में RGB फैन दिख सकते हैं। अगर आप फोटो में देखें तो इसमें आपको 3 USB 3.0 के पोर्ट मिलते हैं और ये ATX मदरबोर्ड तक सपोर्ट करता है और ये स्टील से बना हुआ और इसका सामने का ट्रांसपेरेंट है और साइड का ट्रांसपेरेंट है जो कि एक्रेलिक शीट से बना हुआ है। तो बात करते हैं इसके प्राइस के बारे में। इसका प्राइस निकल के आता है 5000 रुपए का। तो बात करते हैं हमारे पावर सप्लाई यूनिट PSU की, जो हमने लिए कोर्सेर की CXM सीरीज की CX 650M जो कि 650 वाट की है। ये 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड है। ये फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई है ये, और ये अपने PC की पावर की खपत को कंप्लीट करेगी कि हमारा PC इतना पावरफुल नहीं है कि जो कि 650 वाट लेगा, लेकिन हमने इसमें रिलायबल पावर सप्लाई का यूज करा है ताकि हमारा PC को आगे जाके कोई भून नहीं देगी मतलब अपना पावर सप्लाई। तो बात करते हैं हमारे बीस्ट की, जो कि हमने लिया है ग्राफिक कार्ड MSI का ग्राफिक्स कार्ड है GTX 1080 8GB वर्जन GDDR5X मेमोरी के साथ आता है और इसका प्राइस निकल के आता है 50,900 रुपये। ये आपको स्क्रीनशॉट में ज़्यादा भी लग रहा होगा क्योंकि जब मैंने इसको देखा था जब ये 50,900 रुपये का ही था। और बात करते हैं इसके आर्किटेक्चर की, ये 256 बिट के आर्किटेक्चर में बनाया गया है। तो बात करते हैं हमारे, हमने इसमें SSD लगाई है सैमसंग की, वो 860 जो कि नई सीरीज आई है सैमसंग की, जो कि पहले 850 चलती थी। इसमें M.2 स्लॉट वाली SSD है ये NVMe, और ये 250 GB की SSD है। ये आपको 12.5 से लेके 14 के बीच में कहीं मिल सकती है। अगर आप ऑफलाइन ट्राई करोगे तो आपको 12,300 से लेके, जैसे कि MD कंप्यूटर की वेबसाइट पे दे रखा है, यहाँ से आपको 14,000 के बीच में आसानी से मिल सकती है। और अगर आप डी रेंटिंग करते हैं तो आपको अमेजन पे तक आपको ये 13,000 की मिल सकती है, जो कि अभी 13,500 इसकी प्राइस दे रखी है। बात करते हैं हमारी हार्ड डिस्क की, हमने इसमें लिया Seagate की 12.2 TB की हार्ड डिस्क जो कि 72 RPM पे काम करती है। हमने इसमें WD इसलिए नहीं ली क्योंकि आप सब जानते हैं कि वो 2 TB वाली 5400 RPM पे काम करती है, इसलिए हमने वो नहीं ली है। बात करते हैं ये इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में। 64 MB के बफर के साथ आती है, 2 TB की मेमोरी के साथ आती है और ये आपको ऑफलाइन 4,500 से लेकर 4,000 के बीच में आसानी से मिल सकती है। अगर आप अमेजन पे ट्राई कर रहे हो तो आपको 5,000 से 5,500 के बीच में मिले। डील हंटिंग करते हो तो आपको 4,500 या फिर 4,800 की आसानी से मिल सकती है ऑनलाइन भी अमेजन पे जैसी वेबसाइट पे। बस ये किया आज PC की बिल्ड में, और आप जानते हो अच्छी तरह की 1080 क्या क्या कर सकता है अपने गेमिंग PC बिल्ड में। तो वीडियो को और अंत में आपसे बोलना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो के बनाए हुए PC बिल्ड के बेंचमार्क्स को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये बेंचमार्क पसंद आए होंगे और आपको PC बिल्ड पसंद आए होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करें। तो जय हिंद, वंदे मातरम।